अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान सखावत सरगाना आपकी खिदमत में हाज़िर है और आप सब दोस्तों को अपने यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद कहता है। दोस्तों ये चेक करें, माशाअल्लाह बड़े खूबसूरत बछड़ी हैं। चेक करें, ये बछड़ी जनाब बड़ी प्यारी और ख़ूबसूरत है और इसका जो रेट है वो 40,000 मांग रहे हैं। फ्रीजियन प्योर इम्पोर्टेड VIP प्योर फ्रीजियन चेक कर सकते हैं आप, माशाअल्लाह बड़ी क्यूट और ख़ूबसूरत है। तो इसका रेट आप खुद तय कर सकते हैं मालिक से डायरेक्टली। तो ऐसी बछड़ियाँ बहुत काम आती हैं और ये बछड़े हैं जनाब, बछड़ों का रेट है 10 से 15,000, 10 से 15,000। अगर किसी भाई ने ख़रीदने हो तो चीचावतनी डेयरी फार्म से आप खरीद सकते हैं। लोकेशन और नंबर स्क्रीन पर मौजूद होगा, डायरेक्टली उनसे रब्ता कर सकते हैं। तो आपने वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। इस वीडियो के लिए 10,000 लाइक का टारगेट है। मुझे उम्मीद है कि आप 10,000 लाइक पूरे करेंगे और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारे 1 लाख सब्सक्राइबर पूरे होने वाले हैं। मुझे उम्मीद है कि आप हमारे 1 लाख सब्सक्राइबर पूरे करेंगे। 80,000 हो गए हैं तो आप दोस्तों की पुरजोर काविश की वजह से 80,000 हुए हैं, तो 1 लाख भी इंशाल्लाह हो जाएंगे। तो ये आप चेक कर सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत बछड़े, रेड फ्रीजियन प्योर फ्रीजियन अपलक कलर में हर प्रिंट में इनके पास बछड़े मौजूद होते हैं। साहिवाल नस्ल के जो बछड़े हैं आपको 14,000 से लेकर 15,000 16,000 के दरमियान मिलते हैं, क्योंकि वो कुर्बानी पर पाले जाते हैं। तो ये बछड़े आप चेक कर सकते हैं, बछड़े ऐसे बछड़े आपको बहुत काम मिलते हैं। बछड़ियाँ बहुत काम आती हैं, लेकिन इनके पास वो भी मिल जाएंगी। अगर किसी भाई ने ख़रीदनी हो तो आप इनसे डायरेक्टली रब्ता करके इनको कह सकते हैं, एडवांस बुकिंग करवा सकते हैं, आपको बछड़ियाँ भी मिल जाएंगी। तो साहिवाल नस्ल की बछड़ियाँ वो आपको 18,000 19,000 20,000 की मिलती हैं। जो फ्रीजन नस्ल की बछड़ियाँ वो 20,000 से लेकर 40,000 के दरमियान मिलती हैं। तो हर किस्म के हर रेट के बारे में आप इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। डायरेक्टली मालिक से रब्ता करें, वो आपको मुकम्मल गाइड करेंगे, आपको बछड़ियाँ देंगे। होम डिलीवरी अगर कोई भाई कराची में मंगवाना चाहे या पेशावर में मंगवाना चाहे, कुवेटा कुहाट किसी सिटी में भी मंगवाना चाहे, आप इनको अपनी ज़िम्मेदारी पर डायरेक्टली पैसे भेज सकते हैं और ये आपको यहाँ से कार्गो करवा देंगे। बछड़ियाँ जो भी चीज़ नार मादी आपने लेनी है वो आप दे सकते हैं। तो आपने वीडियो को लाइक करते जाना है और साथ में शेयर करते जाना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो के लिए 10,000 लाइक का टारगेट है। मुझे उम्मीद है कि 10,000 लाइक पूरे करेंगे और साथ में आपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है ताकि इस जैसी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हम सब्सक्राइब करने को इसलिए कहते हैं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो जो है सबसे पहले वो आप तक पहुँच सके। तो जितने ज़्यादा शेयर करेंगे उतने ज़्यादा हमें फ़ायदा होगा। तो हम आपके लिए वीडियो बनाते हैं स्पेशली, तो आपका फ़र्ज तो बनता है कि एक लाइक कर दें। एक लाइक से आपका कुछ नहीं जाता और सब्सक्राइब कर लें ताकि इस जैसे नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों ये मल्लू मोड़ मंडी है, ज़िला जंग पंजाब पाकिस्तान में लगती है। हर हफ्ते वाले दिन लगती है। डोली शहीद और मल्लू मोड़ मंडी एक ही मंडी। ये इस हफ्ते वाली मंडी में हर जानवर होता है, बछड़ियाँ भी होती हैं, जानवर हर किस्म के होते हैं। बड़ी गाय भी होती हैं और ये गाय के बच्चे भी होते हैं। ऑस्ट्रेलियन फ्रीजियन नस्ल की बछड़ियाँ भी होती हैं, बड़ी भी होती हैं, छोटी भी होती हैं, हर किस्म का माल होता है। अगर कोई भाई इधर विज़िट करना चाहे तो विज़िट भी कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आज की हमारी वीडियो का आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और इसी के साथ अपने दोस्तों सखावत भाई को दीजिए इजाज़त। अपना ख्याल रखना, दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।